आप देख रहे हैं STV लद्दाख, आवाज घर घर की। जैसे कि हम देख रहे हैं जो टेम्परेचर जो है वो बढ़ते जा रहे हैं और जो दरिया सुरू का जो वाटर जो लेवल है वो भी बढ़ते जा रहे हैं और बाढ़ का जो आने का वो है वो बना हुआ है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमारे SSP साहब ने जितने भी चौकी है, जितने भी पुलिस एस्टेब्लिशमेंट है, वहाँ सब जगह पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि जो भी इवेंचुअलिटी हो उसको मीट करने के लिए और जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल है वो तैयार रखने के लिए वो